क्या आप भी खांसी से परेशान हैं? तो मेरे पास आपके लिए इसका सलूशन है। अगर आप 20 ग्राम काली मिर्च, 100 ग्राम बादाम और 150 ग्राम खांड या मिश्री मिलाकर अच्छे से इनका पाउडर बना लें और शीशे की बोतल में रख लें और सुबह शाम 1 ग्राम गर्म दूध या गर्म पानी से इसको ले लें, तो आपके शरीर की सिर्फ कमजोरी ही नहीं, आपकी पुरानी खांसी भी एकदम ठीक हो जाए।